वेलकम बैक टू द सिमरन मोटर्स अनदर वीडियो गाइस। तो अभी पिछली एक दो रील्स में आप लोगों ने देखा होगा कि इसी प्रोजेक्ट पर हम लोग काम कर रहे थे। तो कल रात को हम इस पे प्राइमर वर्क कंप्लीट करके चले गए थे क्योंकि हमने वेल्डिंग वर्क किया था, तो ताकि इस पे दोबारा रस्ट का इशू ना आए कस्टमर को। तो उस वजह से हम इस पे प्राइमर वर्क करके चले गए थे। और अभी हम दोबारा आज सुबह इस पे पेंट जॉब कर रहे हैं। जो इसका ओरिजिनल पेंट है वो भी पेंट जॉब इस पे कंप्लीट हो चुका हुआ, जैसे कि आप अभी देख रहे हैं। काफ़ी अच्छी फिनिश आई थी। इसके जो नए पैनल्स लगे थे बिल्कुल मैच कर गए थे, और अंदर से और बाहर से जितना भी रस्ट का काम था वो भी सारा खत्म हो चुका था। और जितना जहाँ जहाँ भी रस्ट था वहाँ वहाँ सारा सारा पेंट कर दिया था हमने। और जहाँ जहाँ भी हमने वेल्डिंग का काम किया था तो वहाँ वहाँ हमने पेंट जॉब कंप्लीट कर दिया था। तो अगर आप लोगों को काम अच्छा लगा हो तो कमेंट लाइक शेयर ज़रूर कीजिए।